कहा जाता है कि अगर गटर के अंदर मौजूद मीथेन गैस को एक छोटा सा स्पार्क मिल जाए तो वो काफी बड़ा धमाका कर सकता है और मेन होल कवर रॉकेट बन जाएगा। तो क्या ऐसा रियल लाइफ में पॉसिबल हो सकता है? इसी मिथ को वेरीफाई करने के लिए मिथ बस्टर्स ने एक नकली सीवर बनाया, जिसके बाद इसमें मीथेन गैस डाली गई और हल्का सा स्पार्क किया गया, जिसके बाद धमाका हुआ और मेन होल कवर हवा में उड़ गए। लेकिन अगली बार इन्होंने इसे एक बड़े लेवल पर ट्राई किया, जिसमें कंक्रीट का एक असली सीवर तैयार किया और अंदर का माहौल भी असली बनाने के लिए इसमें काफी ऑब्स्टिकल डाले गए, जिसके बाद सीवर को पूरी तरह मेन होल कवर से बंद कर दिया गया और आखिर में इसमें मीथेन गैस डाली गई। और अब बारी थी एक छोटे से स्पार्क की, जिसे करते ही सीवर में एक बड़ा धमाका हुआ और मेन होल कवर पूरे 100 फीट हवा में उड़ गया।